कभी कान में आजान की आवाज आती है, कभी नहीं आती है। आपको राज बता रहा हूं, कब आती है कब नहीं आती। जब आप बाईं करवट पर सोएंगे, आपका दिल उधर ही है जिधर आप लेटे हुए, यह सुन्नत के खिलाफ है। तो आपको ऐसी खतरनाक नींद आएगी कि आंख भी बंद हो जाएगी, कान भी बंद हो जाएंगे, आवाज नहीं पहुंचेगी। लेकिन अगर आप दाईं करवट पर सो रहे हैं, दिल बाईं तरफ है, लटक गया, अब अगर आप सोएंगे दाईं करवट पर तो आपकी आंख बंद होगी, कान खुले होंगे। अब मस्जिद से जब सदा लगी थी आपके कान में जरूर पहुंचेगी। अगर आपने इरादा कर लिया कि मुझको फजर की नमाज पढ़नी है तो दाईं करवट पर सोइए। अगर आपने इरादा कर लिया कि मुझको फजर की आजान सुननी नहीं, नमाज नहीं पढ़नी है, तो आप जैसे लेटिए। ये सुन्नत के मुताबिक सोने का नतीजा है।